Hello everyone, welcome to our channel Knowledge Hub. Friends, subscribe to our channel and click the bell icon for the latest update. आज हम लोग कंप्यूटर की क्लास करेंगे. कंप्यूटर की क्लास आपकी फिफ्थ क्लास है. ऑलरेडी हम फोर्थ क्लास कर चुके हैं. सो फिफ्थ क्लास में हम आज 40th क्वेश्चन से शुरू करेंगे. ऑलरेडी हमने 39 क्वेश्चन कर लिया है. सो आज हम 40th क्वेश्चन से करेंगे, जिसमें हमने 40th से लेकर 50th आज 10 क्वेश्चन 11 क्वेश्चन हम आज भी करने वाले हैं. सो प्लीज़ एक बार जाके गो थ्रू कर लो, क्योंकि अभी तक सिर्फ चार क्लास हुई है. तो चार क्लास में हमने 40 क्वेश्चन लगभग कवर अप किए हैं. सो अभी हम ये पांचवा क्लास है, इसमें हम 50 क्वेश्चन को कवर करने वाले हैं. सो प्लीज़ गो थ्रू विद दैट. एंड अगर आप हमारे चैनल फर्स्ट टाइम देख रहे हो या अभी तक आपने हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, सो प्लीज़ सब्सक्राइब करो हमारे चैनल को, क्लिक द बेल आइकन एज वेल. एंड अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगे इन्फॉर्मेटिव लगे, तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक और शेयर करो, सो दैट ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास वीडियो पहुंचे और ज़्यादा से ज़्यादा लोग इसका यूटिलाइजेशन कर सके. आज की क्लास में जो हम स्टार्ट करेंगे वो क्वेश्चन नंबर 40th होगा. कंप्यूटर से ही रिलेटेड होगा, बिकॉज ये कंप्यूटर सेशन चल रहा है. सो व्हाट इज़ द नेम ऑफ द फर्स्ट सुपर कंप्यूटर डेवलप्ड इन इंडिया. तो पहला सुपर कंप्यूटर जो इंडिया में डेवलप्ड हुआ है उसका क्या नाम है, दैट इज़ पारम. पारम उसका नाम है. नेक्स्ट क्वेश्चन, दैट इज क्वेश्चन नंबर 41. फुल फॉर्म ऑफ URL. URL का फुल फॉर्म क्या होता है, दैट इज़ यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर. U स्टैंड्स फॉर यूनिफॉर्म, R स्टैंड्स फॉर रिसोर्स एंड L स्टैंड्स फॉर लोकेटर. मूविंग ऑन विद द नेक्स्ट क्वेश्चन, दैट इज क्वेश्चन नंबर 42. विच लेवल लैंग्वेज इज असेंबली लैंग्वेज. असेंबली लैंग्वेज कौन सी लेवल लैंग्वेज को कहते हैं, एंड दैट इज लो लेवल प्रोग्रामिंग लैंग्वेज. लो लेवल प्रोग्रामिंग लैंग्वेज को हम लोग असेंबली लैंग्वेज भी कहते हैं. या तो असेंबली लैंग्वेज पूछा जाए तब भी आपको लो लेवल प्रोग्रामिंग लैंग्वेज के बारे में लिखना है, या अगर लो लेवल प्रोग्रामिंग लैंग्वेज पूछा जाए तब भी आप असेंबली लैंग्वेज के ही बारे में लिखोगे, दैट इज सेम. Moving on with the next question, that is question number 43. What is the full form of GUI in terms of computer? Computer mein GUI ka full form kya hota hai? That is graphical user interface. G stands for graphical, U stands for user, I stands for interface. So graphical user interface. Moving on with the next question, that is question number 44. Which is most common language used in web designing? कौन सी ऐसी most common language है जो कि web designing के लिए use होती है, website बनाने के लिए use होती है. web designer अगर आपको बनना है तो common language आपको आनी चाहिए, that is HTML. HTML आपकी जो है वो आपकी common language है. HTML का full form होता है, लिख लो, hypertext markup language. Moving on with the next question, that is question number 45. So 45 question is, which among of the following is commonly used language in Android application? Android application mein kaun sa aisa commonly language hai jo used hota hai, that is Java. Next question, that is question number 46. Which among the following is a secondary storage device? Kaun sa secondary storage device hai, that is hard disk. 47. USB in which type of storage device? USB ka kis type ka storage device hota hai, that is your tertiary storage device. Moving on with the next question, that is question number 48. What is the full form of CMOS? CMOS, computer mein CMOS ka kya full form hota hai? And the full form of CMOS is complementary metal oxide semiconductor. C stands for complementary, M stands for metal, O stands for oxide, and S stands for semiconductor. So complementary metal oxide semiconductor. Moving on with next question. Question number 49, that what is the full form of SMPS? SMPS ka full form kya hota hai computer mein? That is switch mode power supply. S stands for switch, M stands for mode, P stands for power, S stands for supply. So switch mode power supply is the full form of SMPS. Moving on with the next question, that is question number 50. Which component of computer is also considered as its heart? Kaun sa aisa कॉम्पोनेंट है कंप्यूटर का जिसे कंप्यूटर का हार्ट भी कहा जाता है, एंड दैट इज योर माइक्रो प्रोसेसर. माइक्रो प्रोसेसर को हार्ट भी कहा जाता है कंप्यूटर का. तो क्लास आज के लिए इतना ही. थैंक यू, होप यू एंजॉय दिस वीडियो. इफ यू लाइक दिस वीडियो प्लीज गिव अ थम्स अप एंड गिव योर सजेशन ऑन अ कमेंट बॉक्स. थैंक यू.